हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके मोबाइल में इंस्टाग्राम एप्लीकेशंस में जब आप कोई रील वगैरह देखते हैं तो आवाज़ नहीं आता है दोस्तों। तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहां पर कैसे ठीक करेंगे तो इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आप सभी को बताता हूं कि कैसे आपको इस प्रॉब्लम को ठीक करना है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, कभी कभी ना ये सभी प्रॉब्लम्स जो है ज़्यादातर फ़ोन्स में आ जाते हैं। तो फिर इस कंडीशन में आपको सबसे पहले अपने मोबाइल में प्ले स्टोर में जाके इंस्टाग्राम के एप्लीकेशंस को अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, अब आपको ना अपने मोबाइल में जो भी एप्लीकेशंस में जो है प्रॉब्लम आता है, यानी कि इंस्टाग्राम के एप्लीकेशंस में प्रॉब्लम आ रहा है, तो इस एप्लीकेशंस को आपको जो है सेटिंग करना है। सेटिंग करने के लिए आपको यहाँ पे सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद आप लोग एप्लीकेशन में जाइए और ऑल एप्लीकेशन में क्लिक करके इंस्टाग्राम को जो है लिख के सर्च करना है और उसको सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको उसको क्लिक कर लेना है और यहाँ से आपको उसको फोर्स स्टॉप कर लेना है। फोर्स स्टॉप करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको बिल्कुल भी कुछ नहीं करना, बस आपको अपने फ़ोन को एक बार रीसेट कर लेना है, क्योंकि इससे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। या तो फिर अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके दोबारा से ऑन कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे ये सभी चीज़ें आप लोग ट्राई करिए, फिर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। बट दोस्तों कभी कभी ऐसा भी होता है कि जब आप लोग यहाँ पे इंस्टाग्राम पर कोई वीडियो वॉच करते हैं और उसका बैकग्राउंड म्यूजिक जो है नहीं चलता है, तो ये बेसिकली क्या होता है कि कई कंट्री में ना यहाँ पे कभी कभी उस जो सॉन्ग है उसको डिलीट कर दिया जाता है। यानी कि जब आपने रील वगैरह बनाया रहा होगा या तो फिर किसी ने रील बनाया होगा तो उस टाइम पे वो म्यूजिक अवेलेबल था इंस्टाग्राम पर, बट कभी कभी क्या होता है इंस्टाग्राम ना उस रील्स के जो सॉन्ग रहता है उसको कभी कभी बैन कर देता है कुछ रीजंस की वजह से। तो फिर वो जो सॉन्ग है वो प्ले नहीं हो पाता है, यानी कि आवाज़ सुनाई नहीं देता है। तो इसका भी ये एक जो है कंडीशन हो जाता है कि वो जो है सुनाई नहीं देता है, ठीक है। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।